हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल सूरज क्रिएटिव पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हो। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाते ही दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको कुछ साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन शो होएगा। दोस्तों, आपको उस पर टच करना है। जैसे ही दोस्तों आप उस पर क्लिक करोगे, कुछ इस तरह का आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे। तो आपके सामने एक ऑप्शन शो होएगा इनकमिंग कॉल रिंगटोन। दोस्तों, आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने देख सकते हो, आपके सामने बहुत सारे रिंगटोन आ जाएंगे। आप इसमें से कोई भी रिंगटोन चूज़ करके लगा सकते हो। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हो कि जैसे मुझे ये रिंगटोन सेट करना है तो मैंने इसको सेट कर लिया है। अगर आपको कोई सॉन्ग लगाना है, अगर आप कोई डाउनलोड करके सॉन्ग लगाना चाहते हो तो आप कस्टम रिंगटोन पे ऐसे क्लिक करोगे और आपके सामने जितने भी सॉन्ग होंगे आप जो डाउनलोड किए होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे और आप उस पर क्लिक करके लगा सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।